इस ऑक्टोपस जैसे आप इस तरह से मास्क बना सकते हो। इसे भाई नींबू काट के पानी में डाल दिया, उसमें वो चिकन डाल दिया, फिर भिगाकर निकाल लिया, थोड़ा थोड़ा काट लिया ऑक्टोपस जैसा, फिर मसाला डाल दिया, उसको मसाला मिला लिया उसमें, फिर पैन गरम कर लिया, उसको थोड़ा इधर उधर करके फ्राई कर लिया, हो गया तैयार। अब खाने के लिए ऐसे फ्राई करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा खाने में।